Good morning dear students, welcome to the Kansha International School, the Gurukul in LKG class. Today we study English chapter 2 sound of A. नेक्स्ट क्लास में भी, पिछली क्लास में भी हमने यही किया था. आज वापस से इसको रिपीट कर रहे हैं. लुक एट द ग्रीन बोर्ड ऑल ऑफ यू एंड टेक आउट योर इंग्लिश नोटबुक्स. LAP लैप, CAP कैप, NAP नैप, GAP गैप, TAP टैप, MAP मैप. तो ये हो गया साउंड ऑफ ए. आज हमारे साउंड ऑफ ए चैप्टर कंप्लीट हो गया है. LAP लैप, CAP कैप, NAP नैप, GAP गैप, TAP टैप, MAP मैप. तो सारे बच्चों को अपनी 4 लाइन्स वाली इंग्लिश की नोटबुक्स निकाल के नीट एंड क्लीन राइटिंग में ये वर्क करना है. साथ में इसको लर्न भी करना है. बोल बोल के लिखोगे. LAP लैप, CAP कैप, NAP नैप, GAP गैप, TAP टैप, MAP मैप. हाँ, यस, लिसन. देखिए चैप्टर 2 वॉवेल्स एंड कॉन्सोनेंट्स पार्ट 1 साउंड ऑफ ए. पेज नंबर निकालिए 1010. यहाँ आपके दिया हुआ है प्रैक्टिस टाइम. रीड एंड राइट. लुक एट द पिक्चर एंड फिल इन द मिसिंग वॉवेल. यहाँ आपके पिक्चर दे रखी है. इसको आप क्या करोगे? फिल करोगे. बैट की पिक्चर है, BAT बैट. रैट, RAT रैट. बैग, BAG बैग. जैम, JAM जैम. फैन, FAN फैन. टैप, TAP टैप. तो ये वर्क करना है आपको बुक के अंदर नीट एंड क्लीन राइटिंग में. नेक्स्ट, टेकिंग हेल्प फ्रॉम द बॉक्स गिवन ब्लू राइट टू ए साउंड वर्ड अंडर ईच कॉलम. यहाँ पे आपको हेल्प बॉक्स की सहायता से 2 वर्ड्स लिखने हैं. AT दिया हुआ है. तो देखिए यहाँ पे कौन से वर्ड में AT आ रहा है. रेट में आ रहा है, बैट में आ रहा है. तो यहाँ आ जाएगा रैट और बैट. फिर AN, MAN मैन, CAN कैन, मैन कैन. AD आ रहा है, MAD मैड, LAD लैड. ओके. AM आ रहा है, DAM डैम, JAM जैम. यहाँ पे लिखना है. ये हो गया आपके वर्क. SW. ओके. आ गया सबको समझ में? तो सारे बच्चों को चैप्टर 2 वॉवेल एंड कॉन्सोनेंट का पार्ट 1 साउंड ऑफ ए पेज नंबर 1010 प्रैक्टिस टाइम वर्क दिया हुआ है. ये आपको अपनी बुक में फिल करना है. A वाला भी और B वाला भी. ओके. आ गया सबको समझ में? Thank you so much my dear students.